अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों ये मुर्गी हमारी माशाल्लाह से कुड़क पे बैठ गई है और ये दूसरी मुर्गी जो है वो उसको तंग कर रही है, यानी उसी की जगह पर जाकर अंडे दे रही है, जो कि एक बहुत बड़ी मिस्टेक है। इस चीज़ का आपने लाजमी ख्याल रखना है। जो मुर्गी आपकी अंडों पे बैठे उसके साथ कोई दूसरी मुर्गी आके उसको तंग ना करे, ठीक है, और उसको परेशान ना करे। इस चीज़ का आपने लाजमी ख्याल रखना है। और सब अंडे आपने एक ही साथ मुर्गी के नीचे रखने हैं। ये ना हो कि एक अंडा आज रख रहे हैं, एक 10 दिन बाद रख रहे हैं, तो इससे रिजल्ट जो है वो सही नहीं आता है। तो अक्सर लोगों को ये भी मसाइल होते हैं कि मुर्गी कुड़क पे बैठती है, अंडे रखते हैं, लेकिन कुछ अंडों में से बच्चे निकलते हैं, यानी कि 10 अंडों में से 5 बच्चे निकलते हैं और 5 में जो है वो बच्चे बनते ही नहीं है। तो उसकी रीज़न ये भी हो सकती है कि जो मुर्गी आपने साथ रखी हुई है वो क्रॉस नहीं हो रही है, ठीक है, तो उसके अंडे जो फर्टाइल नहीं होते हैं। तो आपने इस चीज़ का लाजमी ख्याल रखना है कि जो मुर्गी आप बिठाएं, ठीक है, उसके नीचे आपने अंडे वो रखने हैं जो फर्टाइल हो, जैसे कि वीडियो आपको मैं दिखा चुका हूँ। तो ये देखें छोटी सी क्लिप, यहाँ पर छुपा कर इसने अंडे दिए हुए थे, तो ये भी हमने उसी मुर्गी के नीचे रखने हैं जो हमारी कुड़क पे बैठ गई है, ठीक है। और एक ही साथ अपने रखने हैं। कोशिश करें वही अंडे रखें जो मुकम्मल तौर पर फर्टाइल हों, आपको इस चीज़ की मुकम्मल तसल्ली हो कि आया कि ये मुर्गी हमारी क्रॉस होती है मुकम्मल तौर पे, तो उसी के अंडे आपने रखने हैं, ठीक है। आपको मुकम्मल तौर पर बार बार इसीलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता हो कि आपने वो अंडे रखने हैं जो मुकम्मल फर्टाइल हो, जो क्रॉस होती है मुर्गी। तो माशाल्लाह से ये देख सकते हैं बहुत ही प्यारे खूबसूरत रंग बिरंगे चूज़े हमारे निकल आए हैं। उम्मीद करता हूँ छोटी सी वीडियो आपको काफ़ी हद तक इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो इंशाल्लाह मिलते हैं आने वाली नेक्स्ट वीडियो में। अब दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।